एक समय की बात है। एक आम के पेड़ पर मिट्ठू नाम का एक लालची तोता रहता था। वह सारे आम खुद खाना चाहता था और किसी को भी नहीं देता था। मिट्ठू भाई, क्या मैं एक आम खा सकता हूँ? मुझे बहुत भूख लगी है। हंग्री। कालू ने विनम्रता से पूछा, मिट्ठू, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। एक दिन गांव में एक शिकारी आया। कालू ने सबको शिकारी के बारे में बताया। कांव कांव, शिकारी। सब जानवर भाग गए, पर मिट्ठू नहीं भागा। शिकारी ने मिट्ठू को पकड़ लिया। कालू ने मिट्ठू को बचाने का फैसला किया। कांव कांव, मैं तुम्हें बचाऊंगा। कालू ने जाल काट दिया और मिट्ठू आज़ाद हो गया। मिट्ठू ने कालू को धन्यवाद कहा। शुक्रिया कालू, तुम बहुत अच्छे हो। उस दिन से मिट्ठू भी अच्छा बन गया।